إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين محترم حضرات آج درس کی مناسبت سے گیارہویں پارے کی جس آیت کا انتخاب کیا گیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں کن لوگوں کی صحبت اختیار کرنی ہے کن لوگوں کے ساتھ رہنا ہے یا کن لوگوں کی دوستی اختیار کرنی ہے ہمیں کن لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا چاہیے اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ اے ایمان والوں اللہ رب العالمین کی نافرمانی سے بچے رہو وکونوا مع الصادقین اور سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ سب سے پہلی چیز اس آیت کریمہ میں دو باتوں کا حکم ہوا سب سے پہلا حکم ہوا اتقوا اللہ اے ایمان والوں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی سے بچ جاؤ ڈر جاؤ تقوی کا اصل مطلب کیا ہوتا ہے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے ابی بن کعب رضی اللہ عنہ سے سوال کیا کہ آخر تقوی کیا ہے تو ابی بن کعب رضی اللہ عنہ کے جواب کا خلاصہ میں آپ کے سامنے رکھ دوں ابی بن کعب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ایک کانٹے دار راستہ ہے کہ سارے راستے میں کانٹے بھرے ہوئے ہیں کہ آدمی اس راستے سے گزرتے ہوئے جس طرح اپنے دامن کو بچاتے ہوئے گزرتا ہے کہ کہیں کانٹا چبھ نہ جائے اس سے دامن پھٹ نہ جائے اور ہمیں زخم نہ ہو جائے تو کانٹے دار راستے میں جس طرح اپنے دامن کو بچاتے ہوئے گزرتا ہے آدمی اس زندگی کے سفر میں بھی ویسے ہی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچاتے ہوئے گزرے تو تقوی کا مطلب یہ ہے کہ زندگی کے ہر شعبے میں اور ہر میدان میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی معصیت سے اپنے آپ کو بچاتے ہوئے کامیابی کے ساتھ آخری مرحلے تک پہنچنا اس زندگی کا اختتام ہونا یہی تقوی کہلاتا ہے تو تقوی کا حکم کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس بات کا ہمیں حکم دیا وہ کہا کہ اے ایمان والوں اگر تمہارا کسی کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہو اگر تمہارا کسی کے ساتھ میل ملاپ ہو اگر کسی کے ساتھ تمہاری دوستی ہو تمہارا ساتھ ہو تو تمہارے ساتھ رہنے والے تمہارے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے سچے لوگ ہونا چاہیے وہ لوگ جو اپنی زبان سے ہمیشہ سچی بات کہتے ہوں وہ لوگ جو اپنی زبان سے کبھی جھوٹ نہ کہتے ہوں تو سچی بات کہنے والے سچ بولنے والوں کے ساتھ اپنا اٹھنا بیٹھنے کا معمول بناؤ کیونکہ یہ لوگ ان لوگوں کی جو عادت ہے یہ عادت آپ کو ہمیشہ ہر میدان میں نیکی کی طرف لے جائے گی یہ صفت آپ کو ہر چیز میں نیکی کی طرف لے جائے گی اور نیکی ہی سبب بنتی ہے جنت کی طرف جانے کے راستے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا علیکم بالصدق لوگوں سچائی کو لازم پکڑو فإن الصدق يهدي إلى البر کیونکہ سچائی تمہیں نیکی کے راستے پر لاتی ہے فإن البر يهدي إلى الجنة اور یہی نیکی تمہیں جنت کا راستہ بتلاتی ہے جنت کا راستہ دکھلاتی ہے ولا يزار الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا اور آدمی برابر اللہ تعالیٰ کے پاس ہمیشہ سچ بولتا ہے آدمی کا سچ بولنا معمول ہو جاتا ہے بات بات میں وہ ہمیشہ سچائی کو لازم پکڑتا ہے حتی یکتب عند اللہ صدیقہ یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کے پاس فرشتوں کے رجسٹر میں صدیقین میں اس کا شمار ہو جاتا ہے سچ بولنے والوں میں اس کا شمار ہو جاتا ہے وہیں اللہ کے نبی نے اس کے مقابلے میں جہاں سچ کی ترغیب دلائی سچ بولنے کی طرف ابھارا تو وہی اس کے مقابلے میں جھوٹ بولنے سے روکتے ہوئے کہا ایاکم والکذب لوگوں جھوٹ بولنے سے بچے رہو کیونکہ یہی جھوٹ تمہیں برائی کے راستے پر لے آتا ہے اور یہی برائی تمہیں جنت کے راستے سے نکال کر جہنم کے راستے پر ڈال دیتی ہے اور آدمی جیسے جیسے جھوٹ بولتا ہے جیسے جیسے اپنی زبان سے جھوٹ نکالتا ہے بات کرے تو جھوٹ
झूठ कहे, गुफ्तगु करे तो झूठ कहे, उसकी हर बात में झूठ की आमेजिश हो। वह ये तहर्रल कदिब हत्या युक्तब इंदल्लाह कज़्ज़ाबा, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास उसका शुमार कज़्ज़ाब झूठ बोलने वालों में हो जाता है। तो लिहाजा आदमी अपनी ज़िंदगी में जिस चीज़ को लाजिम पकड़ता है, जिस आदत को ज़्यादा अपनाता है, अल्लाह ताला के पास वैसे ही लोगों में उसका शुमार होता है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास सिद्दीकीन में अगर शुमार होगा सच बोलने की आदत हो, वहीं अल्लाह ताला के पास कज़्ज़ाब के कज़्ज़ाबीन में शुमार होगा, बहुत ज़्यादा झूठ बोलने वालों में शुमार होगा अगर बात बात पर झूठ बोलने की आदत हो। तो अल्लाह तबारक व तआला के पास जिन लोगों में हमारा शुमार करना है, तो वो आदत अपने अंदर पैदा करें, वो सिफत अपने अंदर पैदा करें, क्योंकि यही सच्चाई, यही सच बोलने की आदत आदमी को हमेशा हर तरह की नेकी की तरगीब दिलाती है, हर तरह की नेकी की तरफ उभारती है। जो आदमी सच बोलने की आदत अपने अंदर डाल लेता है, सच बोलने की आदत अपने अंदर डाल लेता है, हमेशा अल्लाह ताला की मदद उसके शामिल हाल होती है। कैसे? अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह तौबा में जहाँ ये आयत लाए, जहाँ अल्लाह ताला ने सूरह तौबा में कहा या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह वकूनू मअस्सादिकीन, ए ईमान वालों अल्लाह की नाफरमानी से बच जाओ और सच्चे लोगों में से हो जाओ। यह आयत जहाँ अल्लाह ताला ने लाई, इस आयत के पहले एक वाक़िया अल्लाह ताला ने बयान किया। इस आयत से पहले सच्चाई का बेमिसाल वाक़िया अल्लाह ताला ने इस आयत से पहले बयान किया। क्या वाक़िया है? मुख्तसर अंदाज में आपको मैं बताता चलूँ कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन में ऐलान किया कि जंग के लिए निकलना है, जंग का मौका है, तबूक को निकलना है। बड़ा लंबा सफ़र था, बहुत लंबा सफ़र था, सवारी बहुत कम थे, सवारी जानवर बहुत कम थे, ऊंट बहुत कम थे कि सवार होकर इतना लंबा सफ़र तय किया जाए कि महीनों का सफ़र है कि सफ़र करके जंग को जाना है। बाद सहाबा इकराम पैदल ही इस जंग को निकल पड़े, चलकर ही इस जंग को निकल पड़े। सहाबा इकराम की सूरत हाल ये थी कि बाद सहाबा को पहनने के लिए मौज़े न थे, हाँ जिनको पहनने के लिए मौज़े थे तो वह तपती हुई धूप में चिलचिलाती हुई ज़मीन थी कि रास्ते में पूरे मौज़े फट पड़े। और वैसे ही पैदल सहाबा इकराम बग़ैर चप्पल के, बग़ैर किसी मौज़े के सहाबा इकराम सफ़र तय करते हुए बड़ी मुश्किलात का सामना करके तबूक को पहुँचे। अल्लाह के नबी का यह ऐलान जैसे हुआ कि तबूक को पहुँचना है, बड़ा लंबा सफ़र है, सब के सब जिसके पास भी सवारी मौजूद है वो आज निकल पड़े हैं, जिसके पास भी सवारी मौजूद है वो हमारे साथ आ जाए। लेकिन जज्बा ऐसा था कि बेसवार सहाबा इकराम भी निकल पड़े। तीन सहाबा इकराम जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत करीबी थे, काब बिन मालिक रदी अल्लाह वन, हिलाल बिन उमैया रदी अल्लाह वन, मुरारा बिन रबिया रदी अल्लाह वन, तीन सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन, इनके पास सवारी तो मौजूद थी। इन्होंने यह समझा कि अल्लाह के नबी का ऐलान है कि तबूक की तरफ निकल पड़े, तबूक बड़ा लंबा सफ़र है, अब जो सहाबा इकराम निकल रहे हैं वो पैदल जा रहे हैं, हमारे पास तो सवारी मौजूद है, हमारे पास तो सवारी मौजूद है, कोई बात नहीं, कल निकलें भी तो इनसे पहले पहुंच जा सकते हैं, अगर परसों भी निकलें तो इनसे पहले भी पहुंच जा सकते हैं, क्योंकि ये तो पैदल जा रहे हैं, हमारे पास सवारी मौजूद है। ऐसे ही ताखीर करते करते एक दिन गुज़रा, दो दिन गुज़रा कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतनी ताखीर हुई इन तीनों को निकलने में कि अल्लाह के नबी सफ़र को जाकर वापस भी लौट कर आ गए, अभी ये निकलने के इरादे में ही बाकी थे, अभी ये निकलने के इरादे में ही थे कि प्यारे नबी सफ़र से लौट कर आ गए। सफ़र की सूरत हाल इतनी संगीन थी, अल्लाह के नबी ने यहाँ तक ऐलान किया था मन जहाज़ा जैशल उसरति फलहुल जन्ना, मन जहाज़ा जैशल उसरति फलहुल जन्ना। सहाबा इकराम बेसरो सामान हैं, बेसवार हैं, पैदल चल रहे हैं, बड़ी सख्त सख्त धूप है, चिलचिलाती धूप में बग़ैर मौज़ों के इतना लंबा सफ़र तय करना है। अल्लाह के नबी ऐलान किया था कि आज जो मेरे लश्कर को तैयार कर दे, आज इस जंग के लिए जो आज लश्कर को तैयार कर दे, सवारी मुहैया कर दे, जिसके पास सवारी नहीं है, जिसके पास सामान नहीं है उसको सामान मुहैया कर दे, आज जो लश्कर को तैयार कर देगा उसके लिए अल्लाह के नबी ने जन्नत की खुशखबरी सुनाई। तो उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु वो खुश नसीब थे कि उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु ने बेशुमार ऊँट, बेशुमार सामान, ऊँट लदे हुए सामान के साथ लदे हुए ऊँट अल्लाह के नबी की खिदमत में हाजिर करते हुए इस खुशखबरी के हकदार हुए। अल्लाह के नबी ने कहा कि मा दर्रा उस्मान मा अमिला बादहु, कि आज के बाद उस्मान कोई भी काम करे, कोई भी गुनाह करे, इनके लिए कोई नुकसान पहुँचने वाला
वाला नहीं है। तो इतनी संगीन हालात में, इतनी मुश्किलात का सामना करते हुए सफ़र तय करके अल्लाह के नबी वापस लौटे। अभी ये तीन सहाबा इकराम अभी सफ़र के निकलने में इरादे में ही थे, अल्लाह के नबी तीनों को बुलाए, अल्लाह के नबी ने तीनों को बुलाया। इतनी संगीन सूरत हाल में ज़रूरी था, एक एक सिपाही की बड़ी ज़रूरत थी, एक एक शहसवार की बड़ी ज़रूरत थी, एक एक जंगजू की बड़ी ज़रूरत थी। ऐसे में इन तीनों ने आने की बात कहकर ये लोग हाजिर ना हुए। अल्लाह के नबी ने बुला भेजा, अल्लाह के नबी ने बुलाकर तीनों से सवाल किया। काब बिन मालिक रज़ी अल्लाहु अन्हु से पूछा, अरे काब बताओ आखिर क्या वजह थी, आखिर क्या उज़ुर था कि तुम जंग में शरीक ना हो सकें। जितने मुनाफिकीन थे सारे मुनाफिकीन झूठ बोलकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बच गए कि अल्लाह के नबी फ़लाँ उज़ुर था, फ़लाँ परेशानी थी, फ़लाँ तकलीफ़ थी, नहीं आ सके। लेकिन काब बिन मालिक रज़ी अल्लाहु अन्हु ने कहा, अरे अल्लाह के नबी अगर मैं चाहूँ, अगर मैं चाहूँ तो झूठ बोल के आपसे बच जा सकता हूँ, अगर मैं चाहूँ तो झूठा उज़ुर पेश करके आपको राज़ी कर ले सकता हूँ, लेकिन मुझे उम्मीद है कि अगर आज झूठ बोल कर वक्ती तौर पर मैं बच जाऊँ, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की नाराज़गी मेरे लिए हमेशा के लिए हो जाएगी। इसीलिए अल्लाह के नबी मैं सच कहता हूँ कि मेरे पास कोई उज़ुर नहीं था जंग से पीछे रहने के लिए, बग़ैर किसी उज़ुर के बस यही वजह थी कि कल पहुँचूँ, परसों पहुँचूँ, इसी ताखीर में मैं जंग में पहुँचने से रह गया, पीछे रह गया और जंग में पहुँच ना सका। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह अदा इतनी पसंद आई, कहा कि चलो तुम्हारी आज सच्चाई तुम्हें काम आई, तुम्हारी सच्चाई की वजह से मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ, लेकिन लिहाजा हमारे करीब ना आना, हमारे करीब ना आना। 40 दिन तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन सहाबा इकराम को बैकाट का ऐलान कर दिया कि इन तीन सहाबा इकराम से कोई बात नहीं करेगा, कोई गुफ्तगू नहीं करेगा, कोई कारोबार नहीं करेगा, कोई इनके साथ कोई मामला नहीं रखेगा, कोई तिजारत लेन देन का मामला इनके साथ नहीं होगा। अल्लाह के नबी ने 40 दिन तक के लिए ऐलान कर दिया कि कोई इनके करीब भी नहीं जाएगा। काब बिन मालिक रज़ी अल्लाहु अन्हु कहते हैं, सूरत हाल इतनी संगीन थी, सूरत हाल इतनी संगीन थी कि मैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आता, नमाज में मैं शरीक होता, नमाज में जैसे ही सलाम फिरते अल्लाह के नबी की मजलिस जमती, मैं अल्लाह के नबी के पास आकर सलाम करता, प्यारे नबी मुझे जवाब ना देते हैं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे सलाम का जवाब ना देते। इससे ज़्यादा ख़तरनाक ये थी कि जवाब देने से तो कुजा, अल्लाह के नबी मेरे सलाम को सुनकर अपना चेहरा फेर लेते, अपना चेहरा मोड़ लेते। ये तकलीफ़ मुझे बहुत सताती, ये तकलीफ़ मुझे बहुत सताती। 40 दिन तक यह सूरत हाल गुजरती रही, उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया कि अब के बाद इनकी बीवियाँ भी इनके करीब नहीं आएंगी, अब के बाद इनकी बीवियाँ भी इनके करीब नहीं आएंगी। 40 दिन तक सिर्फ घर वालों को छूट थी इनसे बातचीत की, गुफ्तगू की। 40 दिन के बाद अल्लाह के नबी ने यह भी ऐलान कर दिया कि इनके घर वाले भी इनके करीब नहीं आएंगे, घर वालों से भी मुकम्मल बैकाट है। काब बिन मालिक रज़ी अल्लाहु अन्हु कहते हैं, मेरा एक चचाजाद भाई था, हमारी बड़ी बेहतरीन दोस्ती थी, मैं उसके पास बार बार जाता, सलाम करता, वो मुझे सलाम का जवाब ना देता। आखिर क्या करें, अल्लाह के नबी का हुक्म था, वो अल्लाह के नबी का हुक्म मानने पर मजबूर था। 50 दिन के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने तौबा कबूल करते हुए कुरान मजीद में आयत नाजिल कर दी, वअलस्सलासतिल्लज़ीना खुल्लिफू, के जो तीन लोग जंग में पीछे रह गए थे इन्होंने बड़ी सच्ची तौबा की अल्लाह के दरबार में, लिहाजा अल्लाह ने इनकी तौबा को कबूल कर ली और अल्लाह ने इनको माफ़ कर दिया। तो मुकम्मल 50 दिन के बैकाट के बाद इनको खुशखबरी दी गई कि अल्लाह ताला ने तुम्हारी तौबा कबूल कर दी, आज के बाद तुम्हारा बैकाट मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुका है। तो लिहाजा जो लोग हमेशा सच्चाई को लाजिम पकड़ते हैं, जितनी तकलीफ़ दा मामला हो, गरचे के वक्ती नुकसान क्यों ना होने वाला हो, अगर आज सच्ची बात कह दें तो यही नतीजा है कि सहाबा इकराम को रहती दुनिया के लिए, क़ियामत की सुबह तक के लिए कुरान मजीद में इनका तस्किरा बाकी रख दिया गया कि सुबह क़ियामत तक के लिए हर आने वाला मोमिन मुसलमान इनके तस्किरे को कुरान मजीद में पढ़ता है, इनके तौबा को अल्लाह तबारक व तआला ने इनकी तौबा का तस्किरा कुरान मजीद में बयान कर दिया। तो लिहाजा सच्ची बात कहना, सच्ची गुफ्तगू करना इंसान को गरचे के वक्ती नुकसान पहुँचाए, लेकिन इंसान को अल्लाह तबारक व तआला इसके बदले में एक बड़ा फ़ायदा नसीब करेगा, एक बड़ी अच्छाई अल्लाह ताला नसीब करेगा। याद रहे यही सच्चाई इंसान को जन्नत में ले जाती है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, अरे अल्लाह के नबी सबसे अफजल इंसान कौन है, सबसे अफजल इंसान कौन है? अल्लाह के नबी ने कहा, कुल्लु मखमूमिल क़ल्ब व सदूकिल लिसान, सबसे अफजल इंसान वो है जिसका दिल हर मुसलमान भाई के हक़ में पाक होता हो,
जिसके दिल में मुसलमान भाई के हक़ में ज़रा बराबर भी कीना कपट ना हो, बुग़्ज़ व अदावत ना हो, नफ़रत ना हो, दुश्मनी ना हो, ज़रा बराबर भी मनफी ख्यालात ना हो, ऐसा शख्स सबसे अफजल इंसान है। गरचे के वक्ती नुकसान हो, ऐसा शख्स कभी अपने दिल में मुसलमान के हक़ में ज़रा बराबर भी बुराई न रखता हो। और दूसरी सिफत प्यारे नबी ने बताई, सदूक़ुल लिसान, जो आदमी अपनी ज़ुबान का सच्चा हो, हमेशा गुफ्तगू में सच्ची बात कहता हो, ऐसा ही शख्स अल्लाह तबारक व तआला के पास सबसे अफजल इंसान है, सबसे अफजल मोमिन है। अगर ये सिफत से आदमी खाली हो जाए, प्यारे नबी ने कहा ये मुनाफिकीन की सिफत है, इज़ा हद्दथ कज़िब, के मुनाफिकीन की पहचान है कि मुँह खोले तो झूठी बात करें, बात करे तो झूठी गुफ्तगू करे, ये मुनाफिकीन की पहचान है। तो लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास अपने आप को जिस ज़ुमरे में शुमार करना है, जिस जमात में शुमार करना है, जिस ग्रोह में शुमार करना है, वो सिफत अपने अंदर पैदा करें, अपने अंदर भी पैदा करें और अपने घर वालों में भी, खुसूसन अपने छोटे छोटे बच्चों में भी बचपन ही से आदत डालें कि गुफ्तगू करें तो बच्चे मजाक में भी झूठ बोलना छोड़ दें। क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, वबी बैतिन फी वसतिल जन्नत, मैं जन्नत के दरमियानी हिस्से में एक घर की जमानत देता हूँ उस शख्स को, लिमन तरकल कदिबा व इनकान माज़िहा, गरचे के मजाक में भी झूठ बोलना छोड़ देता हो। जो शख्स मजाक में भी झूठ बोलना तर्क कर देता हो, अल्लाह के नबी की जमानत है, गवाही है, ऐसे शख्स को मैं जन्नत के दरमियानी हिस्से में एक घर की जमानत देता हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें ज़िंदगी के हर मैदान में, हर मामले में सच्चाई को लाजिम पकड़ने की तौफीक नसीब करे। जो बात कही जाए अल्लाह ताला सुनने के साथ साथ अमल की तौफीक हमारे अंदर पैदा करे, जब तक इस दुनिया में रखे, सही इस्लाम व ईमान पर बाकी रखे, और जब खातिमा हो तो कलिमा तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह पर बाकी हो। आमीन व आखिर दुआवाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जैसा कि अभी दर्स